दोस्तों, आज के इस वीडियो में आहूजा नाम का 75 वाट का एम्पलीफायर है। साथ में इसमें USB MP3 प्लेयर भी लगा हुआ है, डिजिटल USB प्लेयर। तो इसे आज हम रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले चेक कर लेते हैं इसमें फॉल्ट क्या है। तो सबसे पहले इसमें हम सप्लाई को देंगे। तो देखिए दोस्तों, इसमें हमने सप्लाई दे दिया है और देख रहे हैं इसका इंडिकेटर जल रहा है। LED इसका जल रहा है इंडिकेटर। ये डिस्प्ले जो है काम नहीं कर रहा है, USB डिस्प्ले। तो सबसे पहले हम इसे चेक करेंगे कि क्यों इसका USB डिस्प्ले काम नहीं कर रहा है। और देखिए दोस्तों, इसके साउंड को भी जोड़ के देख लेते हैं। देखिए इसमें साउंड भी नहीं आ रहा है। सबसे पहले इसे हम कैबिनेट को खोल लेते हैं। सबसे पहले इसका हम सप्लाई चेक कर लेंगे कि सप्लाई हमें सही मिल रहा है कि नहीं। तो देखिए दोस्तों, ये पहले हम इसे ग्राउंड पर रखते हैं और चेक करेंगे कि सप्लाई हमारा सही मिल रहा है कि नहीं। तो देख रहे हैं दोस्तों, सप्लाई सही मिल रहा है। 19 वोल्ट सप्लाई इसका मिल रहा है, यानी कि 12 वोल्ट बैटरी से चलने वाला है ये USB बोर्ड के लिए। तो पहले हम इसे खोल लेते हैं, प्लेट को खोल लेंगे। अब चेक करेंगे इसका सप्लाई। तो देखिए दोस्तों, यहाँ 7805 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। तो इसे चेक करेंगे पहले, यहाँ हमें 5 वोल्ट की सप्लाई मिल रही कि नहीं। सबसे पहले इस ग्राउंड पर हम चेक करेंगे। तो देख रहे हैं सप्लाई जो है दोनों पर हमें बराबर मिल रहा है, जबकि इस पर 5 वोल्ट हमें सप्लाई मिलना चाहिए। तो दोस्तों, इसका मतलब ये ट्रांजिस्टर जो है ख़राब है और साथ में ये USB पैनल भी ख़राब हो चुका है। इसे हम चेंज कर लेंगे। तो दोस्तों, इसका जो ट्रांजिस्टर है पहले हम चेंज कर लेंगे और चेंज करके इसका जो है सप्लाई चेक कर लेंगे कि सप्लाई सही है हो गया कि नहीं। तो सबसे पहले हम इस ट्रांजिस्टर को चेंज करेंगे। देखिए दोस्तों, इसे हम चेक कर लेंगे कि ट्रांजिस्टर सही है कि नहीं। इस ट्रांजिस्टर को चेक कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये ट्रांजिस्टर जो है 60 बता रहा है। इसे हम पहले चेंज कर लेंगे इसको। तो देखिए दोस्तों, इसके जगह पर हम ये ट्रांजिस्टर लगा देंगे, दूसरा ट्रांजिस्टर। बोर्ड पर सेट कर लेंगे और चेक करेंगे 5 वोल्ट के लिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ जो सप्लाई है 7 वोल्ट तक मिल रही है और यहाँ पर 20 वोल्ट मिल रही है। ठीक है। दोस्तों, ये पैनल भी ख़राब हो चुका है, तो इसे हम चेंज कर देंगे। सप्लाई ज़्यादा मिलने से 60 हो चुका है, ये देख रहे हैं। ये हम दूसरा ले रहे हैं और इसे हम लगा करके चेक करेंगे। अब इसके बाद हम इसके सप्लाई को जोड़ देंगे। ये देखिए, इसे हम पहले ग्राउंड में जोड़ेंगे। ये देखिए, इस ग्राउंड को पहले जोड़ देंगे। इसके बाद ये देखिए 5 वोल्ट सप्लाई के लिए जोड़ देंगे। यहाँ जो हमारा 5 वोल्ट सप्लाई मिलता है। ठीक है, ये सप्लाई दे करके हम चेक करेंगे।
देखिए दोस्तों, ये डिस्प्ले भी काम करने लगा है, यानी कि वो शॉर्ट हो गया था। तो इसके ऑडियो को हम इसमें जोड़ लेंगे। देख रहे हैं दोस्तों, ये ओके हो गया है। इसका साउंड भी सही हो गया। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। साथ में चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें, जिससे आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।